I'm Dr. Meenakshi Gupta, heading the Department of Physical Education and Sports. I want to tell the viewers that GNG provides facilities for ample of games as archery, yoga, malkham, fencing, athletics, volleyball, kabaddi, etc. So if a person, if a student take admission in GNG, she can take any of the game as per her choice. And we are representing national and university championships in various games, and our students attain the top positions in these games, as Shalu won bronze medal in Khelo India national ranking tournaments, as well All India Inter University Weightlifting Championship. It was an individual medal, and Ruby also won bronze medal in All India Inter University National Championship. So our students also represented Khelo India University Games as Jaya and Ruby in fencing, in weightlifting, and at university level, so many students participate of various discipline as Ruby Khan, Rajni in archery, Ruby Khan in fencing, table tennis, in table tennis, Amrita Som, in the hockey, there are so many students represented Kurukshetra University. GNG not only educate the students, not only we are producing the sportsmen, but our students who pass out from the GNG are in different departments throughout India, as our student Amrita Som is working as constable in UP Police. Another our student Shalu, she is also selected in UP Police. Our another alumni Sudeshna is working in Yamunanagar District Police, in Haryana Police. And our student, one of our student Harjeet Kaur, is working as an assistant professor in physical education in Mata Gujri College, Fatehgarh Sahib. Besides our alumni, Ms. Malika Sharma is working as an office superintendent in Jagadri Railway Workshop, and she is an international medal winner in powerlifting. Besides, many of our students are working as a sports teacher in various schools. So we are shaping the students so in such a manner that when they pass out from our college, they can get employment in various departments. We are also running a weightlifting nursery provided to us by Sanction. I am Kiran Sharma, Assistant Professor in Yoga and Naturopathy in Physical Education Department. And हमारा जो subject है Yoga and Naturopathy, ये एक elective subject है जिसमें theory और practical दोनों ही शामिल हैं. और इसके अलावा students जो हैं योग की ही practice भी करते हैं free lectures में. एंड योगा की प्रैक्टिस करने के साथ साथ स्टूडेंट्स जो हैं योगा के कॉम्पिटिशन्स में भी पार्टिसिपेट करते हैं. पहले डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल एंड नेशनल लेवल तक उनका पार्टिसिपेशन होता है. ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी में भी हमारे स्टूडेंट्स जो हैं कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी को रिप्रेजेंट करते हैं योगा में. सो एक बहुत ही जो है अच्छा एक सब्जेक्ट है योगा एंड नेचुरोपैथी, जो कि हमारी फिजिकल, मेंटल एंड स्पिरिचुअल जो है हेल्थ को जो है बेटर करता है और हमारा ऑल अराउंड डेवलपमेंट करता है. मैं सोनाली गुना, मैं गुरु नानक गर्ल्स कॉलेज में हरियाणा सरकार द्वारा चलाई जा रही खेल नर्सरी में मैं वेट लिफ्टिंग कोच हूँ. इस नर्सरी में मेरे पास 25 बच्चे मॉर्निंग और इवनिंग दोनों टाइम ट्रेनिंग करते हैं. ट्रेनिंग के साथ साथ हम इनको अलग वेट लिफ्टिंग के अलग अलग कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट करवाते हैं. स्टेट, डिस्ट्रिक्ट लेवल, स्टेट लेवल, नेशनल लेवल में ये बच्चे अपना पार्टिसिपेट करके 100% अपनी अचीवमेंट्स देकर अपने स्कूल का, अपने पेरेंट्स का और अपने कोचेस का नाम रोशन करेंगे. मैं धन्यवाद करना चाहती हूँ गुरु नानक गर्ल्स कॉलेज का, जिन्होंने स्कूल लेवल के बच्चों के लिए खेल नर्सरी शुरू करवा कर
बच्चों के लिए बहुत ही एक अच्छा कदम उठाया है। थैंक यू जी आंटी। मैंने गुरु नानक गर्ल्स कॉलेज से एमए पॉलिटिकल साइंस कंप्लीट किया है। 2016 में जब मैंने कॉलेज में एडमिशन लिया था तब मैं एक नॉर्मल सी स्टूडेंट थी, लेकिन जब से मैंने स्पोर्ट्स इवेंट्स में पार्टिसिपेट करना शुरू किया है मेरा स्पोर्ट्स में इंटरेस्ट बढ़ता गया। मैंने यहाँ पर वेट लिफ्टिंग एथलीट हॉकी और आर्चरी में पार्टिसिपेट किया है। आर्चरी में तो मैंने कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी को ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी में 4 times रिप्रेजेंट किया है, जैसे उड़ीसा सिटी यूनिवर्सिटी उड़ीसा और चंडीगढ़ यूनिवर्सिटी मोहाली, तलवंडी साबो, बठिंडा आदि। मैं स्पेशली थैंक्स करना चाहूँगी डायरेक्टर मैम और मीनाक्षी मैम का, मैं आज जो भी हूँ उनकी वजह से ही। प्राउड फील करती हूँ कि मैं जीएनजी कॉलेज की स्टूडेंट रही हूँ। मुझे यहाँ पर बहुत सपोर्टिव इन्वायरमेंट मिला है। थैंक यू जीएनजी। पार्टिसिपेशन रहा है, एथलेटिक्स और हॉकी वेटलिफ्टिंग मेरी गेम रही है और मैंने इनमें बहुत से मेडल लिए हैं। कॉलेज का ओवरऑल एक्सपीरियंस मेरा बहुत अच्छा रहा है कि मैं बहुत थैंकफुल हूँ कि मुझे जीएनजी कॉलेज में पढ़ने का मौका मिला, जिसकी बदौलत आज मैं न्यू राइजिंग स्टार हाई स्कूल मंडोली उसमें एज अ टीचर जॉब कर रही हूँ। मैं बहुत कॉलेज का बहुत थैंकफुल। सारे मेरी प्यार भरी सत श्रीकाल, अच मैनू बहुत खुशी है कि अच वो एलुमिनाई जीएनजी एलुमिनाई के असी अच इनवाइटेड हुए हैं। सानू डायरेक्टर प्रिंसिपल मैम नाल अपने स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट के एचओडी मैम डॉक्टर मीनाक्षी गुप्ता मैडम नाल मिलन का मौका मिले और मैनू बहुत खुशी है कि इस कॉलेज तो मैं फस्ट रॉड सीखी जो कि मैं वेटलिफ्टिंग कर दी हाँ। वेटलिफ्टिंग के बीच मैं ऑल इंडिया इंटर यूनिवर्सिटी के गोल्ड मैडलिस्ट सिल्वर मैडल बहुत ही मैडल जी प्राप्त किए ने वो इस कॉलेज की बदौलत है और इन्होंने टीचर्स की बदौलत है, क्योंकि मेरे पेरेंट्स ने ए बी सी भी नहीं आती सी स्पोर्ट्स की, जो कुछ स्पोर्ट्स तो प्राप्त किया वो इस कॉलेज के होन हार टीचर्स तो प्राप्त किया। मैं थैंक्स कर दी प्रिंसिपल मैम का, अपनी डॉक्टर मीनाक्षी मैम का जिन्होंने सानू इस काबिलियत बनाया। और मैं हम तुम दसना चाहनी हूँ कि अज 23 साल बाद ही मैं स्पोर्ट्स के नाल जुड़ी हुई हूँ, जो कि 2003 के विच वर्ल्ड कप न्यूजीलैंड के विच होया और मैं इसी कॉलेज की बदौलत नाल सिल्वर मैडल प्राप्त किया। कॉमनवेल्थ मास्टर कॉमनवेल्थ में सिल्वर मैडल प्राप्त किया जो कि ऑस्ट्रेलिया 2021 के विच होया। स्पोर्ट्स के फील्ड के विच भी असी 23 साल बाद तक भी मैं जुड़ी हुई तो आम मैं कोशिश करांगी कि मैं हमेशा जुड़ी रहा और इसी तरह ही मैं जीएनजी कॉलेज का यमुनानगर कॉलेज का मान बधाती रहा। हाँ गुरु सर सबनों सत श्रीकाल, मैनू अज बहुत अच्छा लगा अपने कॉलेज जीएनजी यमुनानगर के विच आकर मैं इस कॉलेज को बहुत कुछ अचीव किया है। मैं थैंक्स कर दिया इस कॉलेज का, अज इस कॉलेज की बदौलत मैं डीएवी कॉलेज के विच हेल्थ केयर डिपार्टमेंट जॉब कर रही हूँ। मैं थैंक्स कर दिया डायरेक्टर मैम का, थैंक्स कर दिया मैं प्रिंसिपल मैम का, थैंक्स कर दिया मैं मीनाक्षी मैम का जिन्होंने सानू इत्थे इनवाइट किया और सानू बहुत अच्छा लग्या। और मैं आज कॉलेज की इन्नी अच्छी प्रोग्रेस देख के मेरा दिल बहुत खुश होया और मैं दुआ करनी हाँ कि मेरा कॉलेज दिन रात चौकनी उन्नति करे और सानू मान फील होए। असी जब इत्थे आए हाँ सानू मान फील हो रहा है, इसी तरह साडा होर मान फील करते हुए मैं इस कॉलेज का दिलों धन्यवाद कर दिया जिन्होंने मैनू जॉब प्रोवाइड करवाई है। और अज मेरी जैसे जी सिचुएशन आई सी एक मेरे को इस कॉलेज के दिते हुए मैडल की बदौलत मेरी अज जॉब हैगी है और परमात्मा मैनू बहुत तंदुरुस्तिया बख्शे और इस कॉलेज को मैं थैंक्स कर दिया जिन्होंने मैनू अज जीना सिखाया। थैंक यू सो मच। थैंक यू जी एन जी सपोर्टिंग मी। आई एम रूबी खान फ्रॉम गुरु नानक गर्ल्स कॉलेज। मैं एक फेंसिंग प्लेयर हूँ और जी एन जी में आने के बाद मैंने फेंसिंग स्टार्ट करी और आज जी एन जी की सपोर्ट की वजह से ही मैं खेलो इंडिया
डायरेक्टर मैम को और प्रिंसिपल मैम को देना चाहूँगी जिनकी सपोर्ट से आज मैं यहाँ तक पहुँची हूँ। जीएनजी में आने के बाद ही मैंने फेंसिंग स्टार्ट करी और आज मैं 3 बार यूनिवर्सिटी गेम्स में पार्टिसिपेट कर चुकी हूँ। फेंसिंग के साथ साथ मैंने और भी गेम्स करी है जैसे टेबल टेनिस, आर्चरी, योगा,